अरे आज अलग दिख रहे हो तुम। हाँ, अब मुझे इनकी आदत नहीं रही। लिंक्स नूडल्स हमेशा वाले। ठीक है। इंटरव्यू। ऐसा ही कुछ। वो वे ने बताया कि तुम्हें कई जगह से ऑफर मिले हैं, वो ठीक नहीं है? सच कहूँ तो मैं कुछ और चाहता हूँ। गुड लक। लेन अच्छे से खाओ। थैंक्स। हेलो। प्रैक्टिस टाइम क्या? हाँ, वह तो सुबह के 3 बजे है ना, अभी तक सोए नहीं। मुझे पता है तुम बिजी हो, परेशान नहीं करना चाहता, पर आज कुछ खास है और तुमसे बात करनी है। क्या बात है? एक खास बात है जो मुझे तुमसे करनी है। देखो, मुझे ऐसे मत डराओ, बोलो ना क्या बात है। अच्छा 1 मिनट रुको, मैं दूसरी जगह जाती हूँ बात करने। अब बोलो, मैं सुन रही हूँ। मैं भी खेलना चाहता हूँ। तुम वापस आना चाहते हो? मेरी बात सुनो, मैंने कई सालों से कोई गेम नहीं खेला। दुनिया बदल रही है, गेम भी बदल रहा है, कॉम्पिटिशन्स और प्लेयर्स भी। और मुझे लग रहा है कि शायद मैं गलत कदम उठा रहा हूँ। नहीं, बिल्कुल नहीं। तुम जो कर रहे हो बिल्कुल ठीक कर रहे हो। वैसे मुझे एक अच्छी जॉब मिल गई है, काफ़ी अच्छी है। गेम में वापस आना बहुत कुछ गड़बड़ कर सकता है। अगर मैं अच्छे गेम नहीं जीता तो हमारा फ्यूचर खराब हो जाएगा। लिनयांग, देखो मेरी बात सुनो। देखो, सब ठीक है। मुझे खुशी है तुम गेम में वापस आ रहे हो। सच में, बिल्कुल मत डरो। चाहे कुछ भी हो जाए, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। और वो दिन सोचो
जब तुमने मुझे प्रपोज किया था तुम्हारे पास कुछ नहीं था, मेरा भी कोई नाम नहीं था, तो तुम सोचो कि उससे बुरा तो क्या ही होगा। और और अब मैं वर्ल्ड में नंबर 3 पर हूँ। तुम वर्ल्ड में टॉप 3 प्लेयर के बॉयफ्रेंड हो, तुम्हें पता है? हंसो मत, मैं सीरियस हूँ लीन यंग। मैं तुम्हारा सपोर्ट हूँ। तुम आगे बढ़ो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। देखो हंसो मत, कभी कभी तो मैं ये सब कहती हूँ। ठीक है, रुक गया। तुम प्रैक्टिस करो और मुझे अभी कुछ ज़रूरी काम है। इस वक्त क्या काम है? अभी तो तुम्हें सोना चाहिए ना। अपना ध्यान रखो, ठीक है? जल्दी से सो जाओ अब। समझ गया। अब चलती हूँ मैं। ये है चाइनीज प्लेयर लिन यांग, चाइना ओपन मकाऊ क्वालिफायर चाइना से आया इकलौता प्लेयर। ये सोलो प्लेयर हैं, किसी क्लब से नहीं है। इन्होंने अभी वापसी की है। इससे पहले कोई भी इंटरनेशनल गेम नहीं खेला। इनकी कोई भी रैंकिंग नहीं है। गेम शुरू हो रहा है। तो ये नया प्लेयर इस साल का सबसे बड़ा सरप्राइज है। कोई नहीं जानता ये कौन है, इसका कोच कौन है। लिन यांग जीतते हुए अपना रास्ता फाइनल तक बना चुके हैं। तो जिन प्लेयर्स ने इस गेम में हिस्सा नहीं लिया था, पता नहीं वो अफसोस करें या खुशी मनाएं। इस प्लेयर के साथ नहीं खेल पाए। मकाऊ के नए चैंपियन को बधाई हो, लिन यांग जो चाइना से हैं। बधाई हो। बधाई।